हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज कोई लाइव हैक्स नहीं, ना तो कोई एक्सपेरिमेंट। आपको एक ऐसा आवाज़ सुनाने वाले हैं, आप कह लीजिए आवाज़ का जादू। आपको एक हेडफोन की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आप कहीं से भी पा सकते हैं, और आप इसे अपने कानों में लगाइए और एकदम रिलैक्स तरीके से बैठ जाइए। और बैठने के बाद आपको थोड़ी सी आवाज़ को तेज़ करना है और इसके बाद इसे सुनना है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।